बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज हम लोग बनाना सिखाएंगे आपको चिकन कीमा। ये हमने कुछ हरी मिर्ची ली है, कुछ टमाटर लिए हैं, 3 और 2 प्याज लिए हैं और कुछ लहसुन लिया है। और हम लोग इसको प्याज को बारीक बारीक काट लेंगे और लहसुन अदरक को टमाटर को हम लोग पीस लेंगे। और ये हमने लिया है, ये टमाटर अदरक लहसुन पीस लिया है, कुछ नमक लिया है, ये हरी लाल मिर्च है, ये हल्दी है, ये कुटा हुआ मसाला है, जो टमाटर अदरक लिया था, ये नमक है साथ में। अभी हम लोग इसको, ये दोस्तों आधा किलो हमने चिकन कीमा लिया है और अभी हम लोग इसको तैयार करेंगे। ये हमने दोस्तों कढ़ाई के अंदर प्याज डाल दिए हैं और ये जब तक ब्राउन होंगे, इसको ब्राउन करना है अच्छे तरीके से। जब ये अच्छे तरीके से ब्राउन हो जाएंगे तो फिर इसके अंदर हम लोग मसाला डालेंगे। ये ब्राउन होने तक हम लोग इसको हिलाते रहेंगे, हल्की आंच रख के हम लोग इसको हिलाएंगे जी। ये हम लोग इसको अच्छे तरीके से ब्राउन करेंगे। जब ये ब्राउन हो जाएगा तो माशाल्लाह ये बहुत अच्छी रेसिपी है जो हम लोग बना रहे हैं, चिकन कीमा। हमने कीमे को थोड़ा उबाल लिया था, पहले उबाल के रखा था, उबाल करके तो फिर हम लोगों ने डालना है इसको। ये अभी हम लोग इसके अंदर मसाला ऐड कर रहे हैं, जो टमाटर अदरक लहसुन लिया था ये ऐड कर दिया। और इसके बाद हम लोग इसको, ये जो दूसरा मसाला लिया हुआ है हमने, अदरक और क्या नाम है, नमक, लाल मिर्च और हल्दी दी थी, वो डाल दिया इसमें। अभी इसकी हम लोग सही तरीके से बुनाई कर लेंगे और फिर इसके अंदर हम लोग जब सही तरीके से बुनाई हो जाएगी तो हम लोग इसके अंदर टमाटर डालेंगे। ये थोड़ा डाल दिया, थोड़ा सा पानी डाल के इसको हिला रहे हैं। ये अच्छे तरीके से इसको मिक्स करना है, अच्छे तरीके से हिलाते रहोगे हल्की आंच पे, तो इंशाल्लाह ये बहुत अच्छे तरीके से तैयार होगा। ये हमने टमाटर डाल दिए हुए हैं जो रखे हुए थे। अभी टमाटरों को हम लोगों ने इसके अंदर मिक्स करना है। मसाला तैयार हो जाएगा तो फिर इंशाल्लाह ये हमारा मसाला तैयार हो रहा है। दोस्तों, नई नई वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाएं और दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर हमारी अच्छी रेसिपी लगे तो दोस्तों के साथ शेयर भी करें। और ये मसाला तैयार हो रहा है और ये माशाल्लाह बहुत अच्छी रेसिपी है। आप लोग एक दफ़ा बना के खाओगे तो बार बार खाओगे।
अभी थोड़ा इसको हम लोग इसकी थोड़ी आंच तेज करेंगे कि जल्दी बुनाई हो जाए मसाले की। इसकी बुनाई हो जाएगी तो इंशाल्लाह हम लोग, ये इतनी देर नहीं लगती है क्योंकि पहले कीमे को उबाल के रखा जाता है। कीमे को उबाल के आदमी रख दे तो फिर ये जल्दी हो जाता है। ये भी मसाला तकरीबन तैयार होने वाला, थोड़ा सा डाम दिया था चंद मिनटों के लिए। अभी ये तैयार हो चला है। इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है क्योंकि इसके अंदर कुछ चीज़ नज़र नहीं आए। कीमा डालेंगे, टमाटर सही थे घुल मिल जाए तो फिर इसके अंदर कीमा ऐड करना है। और कीमा ऐड करने के बाद तो फिर इतना टाइम लगता ही नहीं है क्योंकि कीमा तो उबाला हुआ होता है पहले से ही। मेन जो ज़्यादा काम है इसका मसाला तैयार करना। मसाला जब अच्छी तरीके से बना लोगे तो फिर इंशाल्लाह आपकी कोई भी रेसिपी बनाओगे तो आपको मज़ा आएगा इंशाल्लाह। ये भी हमने कीमा ऐड कर दिया इसके अंदर। ये थोड़ा सा धनिया ये भी डाल दिया है। अब इसको अच्छी तरीके से हिला लें। माशाल्लाह ये देखो कैसा खूबसूरत कीमा अपना तैयार हो चुका है तकरीबन। रंग भी खूबसूरत हो गया इसका। तो हम लोग ये सभी लोग अब नए नए वीडियो बनाने लगे हैं तो हमारी हौसला अफजाई करेंगे तो इंशाल्लाह आगे अच्छी से अच्छी वीडियो तैयार करके दिखाई जाएगी। ये हम लोगों ने अभी निकाल लिया कीमे को और अभी इसके अंदर हमने प्लेट के अंदर डाल लिया है। और ये हम लोग अभी इसके अंदर थोड़ा सा धनिया ऐड कर दिया है खूबसूरती के लिए। और ये दोस्तों हमारा कीमा बिल्कुल तैयार हो के आके आपके सामने है। आप इससे खाएं और मजा लें। शुक्रिया, मेहरबानी।